आज का हमारा ये मिनी ब्लॉग है। एक हम रेमेडी बनाकर दिखा रहे हैं आप लोगों को। कैसी भी खांसी आती हो, अगर इस तरह से गुड़ और अदरक का औषधि बना के खा लेंगे तो खांसी बहुत जल्दी ही ठीक हो जाएगी। ये तवा हमने रखा था गर्म होने के लिए, इस पे हमने डाला था गुड़। गुड़ भी हमारा एकदम पिघल चुका है। अब इसमें 1 इंच अदरक का टुकड़ा लिए हैं। इसी गुड़ में हमको घिस देना है। ये देखिए, इस तरीके से हमने घिस के डाल दिया है। अब अदरक और गुड़ को इस तरीके से हम मिलाएंगे। इसके बाद गैस को कर देंगे बंद। एक लेंगे प्लेट में हम इस तरीके से निकाल लेंगे। अभी बहुत ज़्यादा ही गर्म है, इसे थोड़ी देर ठंडा होने देते हैं। जिसको भी खांसी आती हो, इस तरह से एक बार ज़रूर बनाकर खाइए। बस ऐसे चम्मच से उठाकर खा लीजिए। अगर छोटे बच्चे हैं तो उनको गोली बनाकर दे दीजिए। ये घरेलू नुस्खा हमारा बनके तैयार हो चुका है। कैसी लगी? घरेलू नुस्खा हमारा बनके तैयार हो चुका है। और जिसको भी हमारी वीडियो पसंद आए, प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।